देखो भाई, छींक है नॉर्मली, किसी को कहीं भी आ सकती है। अब शहर की जेमी को छींक आ गई, वो कैसे छींक रही है। सॉरी, सॉरी, कोई है नहीं आसपास, लेकिन सॉरी अपने आप निकल जाती है। और हमारे चाचा हरवीर को छींक आ गई, गाँव वाले को, वो कैसे छींक रहे हैं। रात ठंडा पानी पी लिया फ्रिज का, और बाहर सोहा रात, ठीक आ गई सुसरी। सांझ को आज विक्स घेरनी पड़ेगी पानी में, जब जाकर काम चलेगा। अल्लाह हाथ धोइए, ससुरा क्या हो रहा है।